एक जंगल के पास शहर में एक बंदर रोज मेहनत करता था। कभी फल बेचता, कभी लोगों के लिए छोटे मोटे काम करता। वहीं एक छोटा पप्पी था जो बेसहारा था और रोज भूखा रहता था। एक दिन बंदर ने अपनी कमाई से पप्पी के लिए दूध और रोटी खरीदी। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। बंदर काम करता और पप्पी उसका इंतजार करता। कहानी हमें सिखाती है कि मेहनत और दया से हर रिश्ता खूबसूरत बनता है।